अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं इमरान और आज की वीडियो में मैं आपको सोल्डरिंग के बारे में बताऊंगा और सोल्डरिंग हम कैसे करते हैं और सोल्डरिंग में हमारे पास क्या चीज़ इस्तेमाल होती है वो भी आपको बताऊंगा। सबसे पहले बात करते हैं सोल्डरिंग आयरन की। सोल्डरिंग आयरन हमारे पास डिफरेंट पावर की होती है, 60 वाट की होती है, 40 वाट की होती है, 30 वाट की होती है। आप कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मेरे पास ये 60 वाट की सोल्डरिंग आयरन है, मैं ये इस्तेमाल कर रहा हूँ। ठीक है दोस्तों, दूसरे नंबर पे हमारे पास सोल्डरिंग वायर है। सोल्डरिंग वायर हमारे पास लेड और थिन का कम्बिनेशन होता है। दोस्तों, जब भी आप सोल्डरिंग वायर परचेज करिए इसके ऊपर लिखा हुआ होता है, जिस तरह इसके ऊपर ये लिखा हुआ है 63/37, मतलब कि 63% इसमें लेड है और 37% थिन है। ठीक है दोस्तों, जब भी आप वायर परचेज करें 730 का परचेज करें, क्योंकि 730 की वायर जो होती है अच्छी क्वालिटी की होती है। तीसरे नंबर पे ये मेरे पास ये पेस्ट है। जब भी हम सोल्डरिंग वगैरह करते हैं, कंपोनेंट वगैरह लगाते हैं, उससे पहले इसको पेस्ट में लगाते हैं ताकि हमारी सोल्डरिंग में आसानी हो और हमारी सोल्डरिंग नीट और क्लीन हो। ठीक है दोस्तों, अभी आपको मैं कुछ कंपोनेंट लगा के दिखाऊंगा। ये मेरे पास एक वेरो बोर्ड है। ठीक है दोस्तों, वेरो बोर्ड इसलिए कि इसके सारे होल आपस में सेपरेट है, ये हर होल एक दूसरे से अलग है। आपको मैं करीब से दिखा दूं तो ये मेरे पास वेरो बोर्ड है। ठीक है दोस्तों, ये इसका सरफेस साइड है जिससे हम कंपोनेंट लगाते हैं और ये इसकी कापर वाली साइड है। ठीक है दोस्तों, अभी आपको मैं कुछ वायर लगाऊंगा, कुछ कंपोनेंट लगा के दिखाऊंगा सोल्डरिंग करके कि हम किस तरह सोल्ड करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम आपको खाली सोल्डरिंग दिखाएंगे, वायर के बगैर, कंपोनेंट के बगैर। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको सिंपल सोल्डरिंग बता देता हूँ कि सोल्डरिंग हमने किस तरह करनी है। दोस्तों, सबसे पहले आपने जिधर सोल्डरिंग करनी है, ये पेस्ट जो है पेस्ट आप उसके ऊपर लगा दे ताकि हमारी सोल्डरिंग जो है नीट और क्लीन हो। ठीक है दोस्तों, ये पेस्ट होता है, जिधर आपने सोल्डरिंग करनी है, जिस कंपोनेंट पे सोल्डरिंग करनी है उस पर पहले आप पेस्ट लगा दे। दोस्तों, ये देखिए, भी मैं आपको खाली सोल्डरिंग करके दिखाता हूँ। जहाँ आपने सोल्डरिंग करनी है उस होल पे रखना है सोल्डरिंग वायर को और सोल्डरिंग आयरन उसके करीब लेके जाना है। ठीक है दोस्तों, ये देखें, बिल्कुल नीट एंड क्लीन सोल्डरिंग होगी। मैं आपको दिखाऊंगा, अभी करीब से भी दिखाऊंगा आपको। दोस्तों, ये देखें, मैं आपको सोल्डरिंग दिखा देता हूँ। दोस्तों, ये देखें, बिल्कुल ये नीट एंड क्लीन है। इसको आप देख लें, हर होल एक दूसरे से अलग है। ठीक है दोस्तों, अभी आपको मैं कुछ कंपोनेंट भी लगा के दिखा देता हूँ। कंपोनेंट भी हम किस तरह लगाने हैं। दोस्तों, मेरे पास ये डायोड है, इसको मैंने लगाना है। इसको लगाने के लिए पहले मैं इसको पेस्ट में लगाऊंगा। ठीक है दोस्तों, ये देखिए, इसको मैं पहले पेस्ट में लगा देता हूँ। उसके बाद इसको मैं इस साइड से इंसर्ट करूँगा। दोस्तों, जब भी मैं कंपोनेंट इंसर्ट करूँगा, मैं कॉपर के अपोजिट पॉइंट पे जो हमारा ये प्लास्टिक वाला साइड है, इसके ऊपर मैं कंपोनेंट इंसर्ट करूँगा। ठीक है दोस्तों, तो ये देखो, मैं डायोड इंसर्ट कर दिया। अब इसकी मैंने सोल्डरिंग करनी है। अभी आपको मैं दिखाऊंगा, इसकी मैं सोल्डरिंग करूंगा। दोस्तों, ये देखें, जिस पॉइंट पे आपने सोल्डरिंग करनी है उसके करीब लेके आना है इसको और ये साथ इस तरह लगाना है। ठीक है दोस्तों, अभी मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ मैंने कैसे सोल्डरिंग की है। दोस्तों, ये देखें, ये आप करीब से देख लें किस तरह सोल्डरिंग हुई है। इसको भी आप देख लें। ठीक है दोस्तों, ये देख लें, आप करीब से देख लें। अब मैं आपको एक ये वायर लगाता हूँ। दोस्तों, ये वायर देख लें, वायर को हमें पहले पेस्ट में लगाना है, उसके बाद इसको इस तरह इंसर्ट करना है। ठीक है दोस्तों, ये देखिए, मैंने वायर को इंसर्ट कर दिया। अब इसके ऊपर मैं सोल्डरिंग लगाऊंगा। ये देख ले दोस्तों, वायर के ऊपर मैंने सोल्डरिंग लगा दी है। ये देखिए दोस्तों, बिल्कुल प्रॉपर सोल्डरिंग हो गई है, ये हिल नहीं रहा। ये देखिए दोस्तों, ये बिल्कुल प्रॉपर लग गई है। इसको मैं खींच रहा हूँ, ये मेरी प्रॉपर सोल्डिंग हो गई है, ये नहीं निकल रही।
ठीक है दोस्तों, इस तरह हम सोल्डरिंग करते हैं। दोस्तों अभी मेरे पास एक वेरिएबल है, इसको मैं लगाता हूँ। अब वेरिएबल को जिस पॉइंट पे लगाना है, अगर ये इसके अंदर सही इंसर्ट नहीं हो रहा तो आप इसके होल थोड़े बड़े कर लें। ठीक है दोस्तों, इसको पहले पेस्ट में लगा दें इस तरह, उसके बाद इसको आप इस तरह इंसर्ट कर लें। अगर वेरिएबल इंसर्ट नहीं हो रहा तो इसको आप होल बड़े भी कर सकते हैं। दोस्तों अभी देखिए, आपको दिखा दूँगा अभी आपको मैं वेरिएबल। दोस्तों ये देखिए, जिस पॉइंट पे आपने सोल्डरिंग करनी है, पहले सोल्डरिंग वायर वहाँ लगाएंगे, उसके बाद फिर सोल्डरिंग आयरन लगाएंगे। ठीक है दोस्तों, ठीक है दोस्तों, इस तरह मैं वेरिएबल रजिस्टर की भी को सॉर्ट कर लेता हूँ। ठीक है दोस्तों, वेरिएबल रजिस्टर भी मैंने सॉर्ट कर लिया। ठीक है, देखा आपने। दोस्तों ये देखिए, वेरिएबल के पॉइंट भी देख ले, करीब से भी आपको दिखा देता हूँ, ये देख ले। ठीक है दोस्तों, तो इस तरह हम सोल्डरिंग करते हैं। दोस्तों आज की वीडियो अगर आपको हमारी पसंद आई हो तो इसको लाइक करें और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।